Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Welcome back to the second session of week two. This week two goal was to build a responsive UI and have an introduction to the intermediate and advanced level UI. So जो कल का session था वहाँ पर हमने ये calculator का जो session one था इस week का इसमें हमने ये calculator का UI बनाया था. ये UI ये दो screen हमने इसमें बनाए थे. सही. सो आई होप सो दोस थिंग्स आर क्लियर एंड नाउ वी आर गोना हैड टू टुवर्ड्स अनदर एप्लीकेशन व्हिच आई हैव मेंशनड ओवर हियर म्यूजियम ऐप. ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल बी डिजाइनिंग लॉगिन साइन अप स्क्रीन्स एंड देन वी विल ट्राई टू डेवलप अ प्रोफाइल स्क्रीन यूआई एंड देन एक्चुअल म्यूजियम ऐप स्क्रीन्स. ओके so that's part of our today's agenda. Let's see how much we can cover in today's session. I want your full support over here to be there, and if you have any question in the middle, you can just ask me. So the first thing is we need to create a project first of all. Let's create a project first. CD. Okay, so this was the formula. Okay, so here we are going to create a Flutter create Antonax Museum. Okay. तो यहां पर हम एक म्यूजियम ऐप का यूआई बनाएंगे. सही. सो आवर प्रोजेक्ट इज गोना बिल्ड ओवर हियर. सो आवर प्रोजेक्ट इज डन. आवर प्रोजेक्ट इज रेडी एंड यू कैन जस्ट क्लोज इट नाउ एंड नाउ लेट्स स्टार्ट विद. ओके सो लेट मी शिफ्ट इट टू अनदर स्क्रीन. सो इट्स अ बिट इजी फॉर मी टू मेंटेन इट हियर. सो फर्स्ट ऑफ ऑल ओपनिंग द सेम प्रोजेक्ट and then Antonix Museum. Okay, so this is the first same boilerplate code for counter application which we are not going to use now. So let me just close it out. Okay, so let me remove all this code from here. And we are going to start from scratch. Okay, so the first step is to create app widget, app level widget. So right now it's analyzing the main dot dot. So when analysis is complete, so then we'll just start. Okay, so until the analysis is complete, let me first set up the project structure over here. Okay, so it says this is the issue. So let me comment it out. So we don't get any. Okay, the first thing is for you is to new package and let's name it UI. And again, another one is code. And in the UI, we are gonna build the first one is custom widgets. Okay, and then another one was screens, and in the screen let me first start with the splash screen. Okay, sorry, we are not we don't need. Okay,
from here we are going to start with a file, Dart file. Okay, so let me call it a splash screen. So there's our splash screen first, and over here, first of all, we need to create an app widget. So let me create first an app widget. My app, you can name it with anything you want, and I just call it my name. So this is my name, and here we need to determine material app. And from here, we will return a home. And home is splash screen. But we don't have a splash screen, so first of all, let's create a splash screen. Let's create a splash screen. Okay, so. Okay, so we need to import material. So there's our splash screen. Okay. Right now over here, I'm not designing a splash screen properly. So just showing a text. Okay. So there's an empty container with color equals to white. And child center widget and then a text widget over here as a child. And let's call it a splash screen. Okay. So if you have a good design in mind, you can just design a splash screen over here as well. So there's our first splash screen. And then, just आपको मैंने बताया था कि हमारे पास यहाँ पर स्प्लैश स्क्रीन हमारे पास कुछ स्पेसिफिक टाइम के लिए होता है, तो उससे नेक्स्ट स्क्रीन पे ऑटोमेटिकली नेविगेट करने के लिए मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं थोड़ा सा वेट लगा के मैं नेक्स्ट स्क्रीन पे नेविगेट होता हूँ. सही. फ्यूचर डॉट डिले एंड विथ अ ड्यूरेशन इन सेकेंड्स एंड लेट्स मेक इट 2 seconds. ओके. एंड देन Let me go to a new screen. So, जिस तरह नेविगेटर को हमने कल डिस्कस किया था, नेविगेटर हमारे पास एक ऑब्जेक्ट है और ये हमारे पास एक्चुअली स्टैक की तरह काम करता है. एक्चुअली इसका जो इसके इसके जो बैक पे जो डेटा स्ट्रक्चर है वो स्टैक है. तो स्टैक में क्या होता है, स्टैक में लीफो फॉलो होता है, लास्ट इन फर्स्ट आउट. तो हम यहाँ पे जो मटेरियल पेज राउट हम यहाँ पर देंगे इसको, वो कहाँ पे जाएगा, वो स्टैक के टॉप पे पुश हो जाएगा. सही है. और जब हम पॉप करेंगे तो ये बिल्कुल नेविगेट बैक हो जाएगा. तो ये चीजें हमने कल डिस्कस की थी. तो जिसने कल का सेशन मिस किया है वो बिल्कुल वो वीडियो देख लें एंड उसको ये क्लियर हो जाएगी. कॉन्टेक्स्ट एंड यहाँ पर हम स्क्रीन का नाम देंगे. सही है. तो हमारा जो होम जो स्क्रीन होगा, अब हमने देखना है कि हमने किस स्क्रीन पे जाना है. सही है. फर्स्ट लेट्स मेक इट लॉगिन स्क्रीन. ओके. बट लॉगिन स्क्रीन हमारा बना नहीं है. अच्छा ओके. यहाँ पर हम फर्स्ट ये जो स्प्लैश स्क्रीन को इम्पोर्ट कर लेते हैं. स्प्लैश स्क्रीन इम्पोर्ट हो गया है. अब इस स्क्रीन पे हमने जाना है बट ये लॉगिन स्क्रीन हमने बनाया नहीं है. तो मैं क्या करता हूँ, मैं स्क्रीन्स में आके एक और स्क्रीन बनाता हूँ, लॉगिन स्क्रीन. ओके. लॉगिन स्क्रीन एंड देन लेट्स मेक इट अ स्टेटलेस विजेट एज वेल. फर्स्ट ऑफ ऑल इंपोर्ट मटेरियल एंड देन लेट्स मेक अ स्प्लैश स्क्रीन, सॉरी स्टेटलेस विजेट. सो ओवर हियर लेट्स मेक इट लॉगिन स्क्रीन. Sorry for it. So that's a login screen. Let's import it over here. Clear. So this is our basic structure.
for this application. Okay, so first of all, the user comes over here and over here in home, we are going to splash screen, and from splash screen, we are going to login screen. Let's run our application and let's see what's the output. So, जहां तक ये एप्लीकेशन रन होगा हम थोड़ा सा डिस्कस कर लेते हैं कि हम क्या बनाएंगे और कैसे बनाएंगे. सही है, तो यहाँ पर हम जस्ट दो स्क्रीन डिजाइन करेंगे. द फर्स्ट वन इज ये हमारे पास जो ये लॉगिन स्क्रीन है, हम ये एक लॉगिन स्क्रीन डिजाइन करेंगे. सही है, और उसके बाद हम यहाँ पर आके जो हमारा नेक्स्ट गोल होगा वो हमारे पास ये स्क्रीन डिजाइन करना है. सही है, तो अब इस स्क्रीन में हमारे पास क्या है, यहाँ पर हमारे पास दो जो विजेट्स हैं उसमें हमारे पास एक टेक्स्ट विजेट है, यहाँ पर हमारे पास टेक्स्ट फील्ड हैं, ये दोनों टेक्स्ट फील्ड हैं. सही है, इसमें जो है ना यहाँ पर एक लॉगिन का बटन है. सही, एंड सेम अगर हम साइन अप बनाते हैं तो साइन अप भी तकरीबन यही सेम चीजें होगी उसमें भी. सही है, उसमें ये होगा कि नंबर ऑफ फील्ड थोड़े ज्यादा होंगे. क्लियर, एंड देन ओवर हियर यहाँ पर हमारे पास ये स्क्रीन है. सही, अब स्क्रीन में क्या है, इस स्क्रीन में थोड़ा सा काम होगा. सही, इस स्क्रीन को हम प्रॉपरली डिजाइन करेंगे. अब इस स्क्रीन में हमारे पास मल्टीपल विजेट्स हैं, हमारे पास ये एक रो है, फिर हमारे पास यहाँ पर एक टेक्स्ट फील्ड है, यहाँ पर हमारे पास फिर जो है ना ये देख लें एक लिस्ट है जो कि नेविगेट होगा टू लेफ्ट. सही, हमारे पास ये एक लिस्ट है, सॉरी हॉरिजॉन्टल लिस्ट है, फिर हमारे पास एक वर्टिकल लिस्ट है, लेकिन नीचे आपको वो स्क्रीन नजर नहीं आया तो उसको आप यहाँ पर देख लें. सही है, हमारे पास ये एक वर्टिकल लिस्ट है. सही, तो ये हमारे पास थोड़ा सा डेटा यहाँ पर मौजूद है ऑलरेडी, तो ये हम अभी दोबारा से रीडिजाइन करेंगे. हम स्टार्ट लेंगे इस स्क्रीन से. सही, तो स्प्लैश स्क्रीन के बाद हम आएंगे लॉगिन स्क्रीन पर, एंड लॉगिन स्क्रीन से फिर हम शिफ्ट होंगे इस स्क्रीन पर. यहाँ पर लॉगिन स्क्रीन पे कुछ चीजें हैं, आपको मैं वो भी बता दूंगा कि आपने उसको कैसे हैंडल करना है, तो वो चीज हम साथ साथ यहाँ पर डिस्कस कर लेंगे. तो यहाँ पर काम करते हुए हमारे जो मोस्टली विजिट जो मैंने यहाँ पर लिस्ट किए हुए हैं, स्टैक डिस्कस नहीं होगा. स्टैक के अलावा जो है ना यहाँ पर टेक्स्ट फील्ड भी हो जाएगा, फ्लटर फॉर्म्स भी हो जाएंगे, फ्लटर टेक्स्ट फॉर्म फील्ड्स भी हो जाएंगे. कस्टम विजिट्स हम ऑलरेडी कल डिस्कस कर चुके हैं, एंड राउटिंग एंड नेविगेशन भी हम थोड़ी सी डिस्कस कर चुके हैं, तो वो भी हो जाएगा. क्लियर, तो हमारा ये जो तीन टॉपिक्स हैं इसको हम कवर करने की कोशिश करते हैं. सही है, प्लान था कि यहाँ पर एक प्रोफाइल स्क्रीन भी हो, बट प्रोफाइल स्क्रीन का यूआई अब मुझे यहाँ पर देखते हैं, अगर मुझे यूआई मिल गया उसका तो उसको भी डिजाइन कर लेंगे. क्लियर, ओके, सो राइट नाउ हमारा एप्लीकेशन रन हो चुका है. इसको थोड़ा सा एक नजर देखते हैं कि ये उस तरह काम कर रहा है या नहीं जिस तरह हमने इसको प्लान किया था. रीस्टार्ट करते हैं. ओके, ऐप रीस्टार्ट हो गया है बट हमें यहां पर कुछ भी नजर नहीं आया. हम कहां पर हैं? ओके, वी डोंट नो वेयर वी आर. सो यहां पर हम स्प्लैश स्क्रीन पे थे, एंड देन स्प्लैश स्क्रीन पे हम नेविगेट हो रहे हैं लॉगिन स्क्रीन पे, बट यहाँ पर हमें स्प्लैश स्क्रीन पे नजर नहीं आया. फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसकी नेविगेशन ऑफ कर लेते हैं, यहाँ पर देखते हैं कि हम कहाँ पर नेविगेट होते हैं. Okay, so I think we are on a splash screen, but यहाँ पर कुछ शो नहीं हो रहा. तो अब क्या करते हैं, यहाँ पर स्केफोल्ड लगा देते हैं, फिर देखते हैं. स्केफोल्ड एंड बॉडी में हम किया देते हैं. ओके, सो हमने यहाँ पर टेक्स्ट विजिट यूज किया है, इसको हम रिमूव कर लेते हैं यहाँ से. देखते हैं कि हम स्प्लैश स्क्रीन पे आते हैं या नहीं आते हैं. यहाँ पर क्यों नहीं आ रहा, एंड स्टाइल इसको करते हैं, शायद इसका टेक्स्ट कलर व्हाइट आ रहा है इसकी वजह से.
शो नहीं हो रहा। टेक्सटाइल एंड कलर से कर देते हैं, कलर डॉट ब्लैक। Okay, so still nothing is showing over here. I don't know what's the issue. Hey bro, everything is clear. I think so. Let's print something over here so that we can see what's happening. Add splash screen. And from here. ओके सो हमने यहाँ पर एप्लीकेशन रन नहीं किया, इस वजह से कुछ नजर नहीं आ रहा, सही है। तो क्योंकि हम इंसान हैं और इंसान से गलती होती है, सही। तो वी आर ऑन स्प्लैश स्क्रीन, सो दिस इज अ स्प्लैश स्क्रीन, और स्प्लैश स्क्रीन से फिर हमने नेविगेट होना है कहाँ पर, लॉगिन स्क्रीन पे। सो लेट्स हैव अ स्केफोल्ड ओवर हियर एज वेल एंड बॉडी में क्या करते हैं, यहाँ पर भी एक सेंटर एंड चाइल्ड एंड फिर टेक्स्ट लॉग इन स्क्रीन। ओके सो लेट्स रीस्टार्ट। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्प्लैश स्क्रीन पे आ गए हैं एंड उसके बाद हमने नेविगेट करना था यहाँ पर, तो इसको दोबारा से एक्टिवेट कर लेते हैं। तो स्प्लैश स्क्रीन एंड देन हम लॉगिन स्क्रीन पे चले गए, सही है। तो हमारे पास फर्स्ट ऑफ ऑल क्या था, दोबारा से रन करते हैं इसको। ऐप स्टार्ट हुआ है, स्प्लैश स्क्रीन पे आ गए हैं और उसके बाद फिर हम लॉगिन स्क्रीन पे शिफ्ट हो गए हैं। थोड़ा सा और विजुअलाइज करने के लिए मैं क्या करता हूँ, जो स्प्लैश स्क्रीन का बैकग्राउंड कलर है उसको मैं ब्लैक कर देता हूँ या ग्रे टाइप कर देता हूँ, बैकग्राउंड कलर एंड लेट्स मेक इट लेट्स ग्रे इट आउट, कलर्स डॉट ग्रे, ग्रे ब्लू कर देते हैं इसको एंड टेक्स्ट का जो कलर है इसको व्हाइट कर लेते हैं। सो लेट्स स्टार्ट इट। So here we are on the splash screen and then we shift to the login screen. Okay, so और basic जो structure है हमारा वो हो गया है यहाँ पर। अब हमने design करना है login screen का UI। अब login screen का UI हमने कैसे design करना है समझने की चीज है। So this is the login screen and हमने ये UI डिजाइन करना है, ये वाला जो यूआई है, क्लियर। अब इस यूआई में हम देख रहे हैं यहां पर हमारे पास एक टेक्स्ट विजिट है, फिर हमारे पास जो है ना यहां पर देखें छोटा सा टेक्स्ट विजिट है, और फिर यहां पर एक टेक्स्ट फील्ड है, यहां पर भी टेक्स्ट फील्ड है, टेक्स्ट विजिट है एंड देन यहां पर आप देखें फॉरगॉट पासवर्ड एंड देन लॉग इन का बटन, सही। ये हमारे पास जो है ना फील्ड है, और ये आप लोग देख लें ये हमारे पास किस तरह अलाइंड है, ये हमारे पास वर्टिकली अलाइंड है, सही, वर्टिकली अलाइंड है एंड देन ये जो इसकी जो अलाइनमेंट है वर्टिकल अलाइंड है, बट वर्टिकल में हमारे पास लिफ्ट पे अलाइंड है सारे, सही है। तो ये जो चीजें ये स्टार्ट में आपने देखनी है कि अलाइनमेंट इसकी कैसी है, तो वर्टिकल अलाइनमेंट के लिए क्या यूज करेंगे, हम कॉलम यूज करेंगे, सही। तो हम स्टार्ट करते हैं अपना बेसिक स्ट्रक्चर। ये हम यहाँ पर अभी हम हैं लॉगिन स्क्रीन पर, सही। हमारे पास ये था बॉडी का सेक्शन है, इसको मैं यहाँ से हटा के तो मैं यहाँ पे क्या यूज करूंगा, कॉलम। मैं हम कॉलम से स्टार्ट लेंगे एंड देन उसके चिल्ड्रन में क्या क्या होगा। ओके सो उसके चिल्ड्रन में हमारे पास एक लॉगिन का जो टेक्स्ट है, लॉगिन मैसेज है, सही है। तो हमारे पास यहाँ पे फर्स्ट क्या है, लॉग इन मैसेज एंड उसके बाद फिर क्या है, हमारे पास ईमेल टेक्स्ट फील्ड है, सही है, ईमेल टेक्स्ट फील्ड एंड थर्ड पे क्या है,
पासवर्ड टेक्स्ट फील्ड, पासवर्ड टेक्स्ट फील्ड, एंड फोर्थ पोजिशन पे हमारे पास फॉरगॉट पासवर्ड का जो टेक्स्ट है, फॉरगॉट पासवर्ड टेक्स्ट लिंक है वहां हमारे पास। फिर हमारे पास एंड में क्या है, लॉग इन बटन। सो लॉग इन बटन इज ओवर हियर। सो ये हमारा जो है ना बेसिक स्ट्रक्चर है, सही है। इसको हमने इस तरह इसका डिजाइन हमने कुछ इस तरह बनाना है। सो स्टार्टिंग विद दिस लॉग इन टू, इसको हम कर देते हैं लॉग इन टू एंटोनिक्स म्यूजियम, सही। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास क्या है, लॉग इन मैसेज है, तो यहाँ पर हम एक टेक्स्ट फील्ड यूज करेंगे, लॉग इन टू एंटोनिक्स, लॉग इन टू एंटोनिक्स म्यूजियम। सो लॉग इन टू एंटोनिक्स म्यूजियम एंड देन हमारे पास फिर ईमेल का जो टेक्स्ट फील्ड है, सही है, ईमेल का सेक्शन है। सो यहां पर मैं क्या करता हूं, यहां पर अगर आप देख लें ऊपर टॉप पे इसका टेक्स्ट आ रहा है छोटा सा, सही है। ये हमें कस्टम थोड़ा सा डिजाइन करना पड़ेगा, तो ईमेल एड्रेस के जो टेक्स्ट है वो आ रहा है एंड देन उसके नीचे क्या आ रहा है, उसके नीचे हमारे पास एक टेक्स्ट फील्ड है, सही है। तो ये टेक्स्ट फील्ड का विजेट हमारे पास ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद होता है, उसको हम यूज कर सकते हैं, क्लियर। टेक्स्ट फील्ड है एंड देन उसके बाद फिर क्या है, यहां पर हमारे पास पासवर्ड है, सही। तो पासवर्ड का टेक्स्ट फील्ड है एंड फिर हमारे पास जो लॉगिन का, ओके फॉरगॉट पासवर्ड का वो टेक्स्ट है, एंड देन लॉग इन बटन है, रेज बटन एंड उसका चाइल्ड क्या होगा, टेक्स्ट होगा एंड उसको कर देते हैं लॉग इन, सही। और ऑन प्रेस पे हम क्या करते हैं, लॉग इन बटन प्रेस्ड, ओके। सो यहां तक हमारा जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो तैयार हो जाता है लॉगिन स्क्रीन का, सही है। बट आप देख रहे हैं फर्स्ट ऑफ ऑल वो तो बिल्कुल ओवरफ्लो हो रहा है टॉप से, जो हमारा स्टेटस बार है उसके ऊपर जा रहा है। तो हम यहाँ पे करेंगे सेफ एरिया में उसको ले आते हैं कि भाई तू अपने एरिया में आ जा, सही है, अपने एरिया से बाहर नहीं जाना, वरना आपको पता है कराची में क्या होता है, तो अपने एरिया से बाहर जाने पर। सो इसको फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपने एरिया में ले आते हैं। जो सेकंड चीज है वो क्या है, ये सारे जितने भी टेक्स्ट फील्ड हैं, ये हमारे पास जितने भी फील्ड हैं टेक्स्ट विजेट्स जितने भी हैं, ये आपके पास जो है ना लेफ्ट अलाइंड है, सही। तो हमारे पास जो कॉलम है ना, इसको ये हमारे पास उसका वर्टिकल एक्सिस है, ये उसका क्रॉस एक्सिस है, तो क्रॉस एक्सिस में हमने उसको टॉप में अलाइन करना है, सॉरी स्टार्ट में अलाइन करना है। सो क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट क्या है इसकी, क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट डॉट स्टार्ट, तो जितने भी विजेट्स हैं वो हमारे पास स्टार्ट में अलाइन हो जाएंगे, सही है। अलाइनमेंट इसकी हो गई है। अब हमारे पास ये जो बटन है ये बिल्कुल सेंटर में आ रहा है। अच्छा इसमें एक और बात है, इसमें वो बात ये है कि यहाँ पर ये बटन देखें, ये बिल्कुल स्ट्रेच हुआ है, ये टेक्स्ट फील्ड भी बिल्कुल स्ट्रेच हुए हैं, सही है, मतलब एंड तक चले गए हैं, स्ट्रेच हुए हैं। तो हमने क्या करना है, यहाँ पर साइज देने के बजाय हम क्या करेंगे, हम ये जो कॉलम है इसको हम क्रॉस एक्सिस पे क्या कर लेंगे, स्ट्रेच कर लेंगे। तो स्ट्रेच से ये होता है कि आपके बाई डिफॉल्ट जो है ना वो लेफ्ट पे अलाइन हो जाते हैं, स्ट्रेच भी हो जाते हैं और बाई डिफॉल्ट लेफ्ट में अलाइन भी हो जाते हैं, सही है। तो हमारे पास यहाँ पर देखें वो स्ट्रक्चर आपके पास कुछ यूं बन रहा है, क्लियर। अब इसमें एक और चीज है, अगर आप लोग देख लें डिजाइन में, यहाँ पर देखें लेफ्ट से इसको कुछ थोड़ी पेडिंग मिली हुई है, राइट से भी पेडिंग मिली हुई है, सही है। एंड देन अगेन टॉप एंड बॉटम से भी इसको पेडिंग मिली हुई है, सही है। जो पूरा कॉलम है ना उसको हम क्या कर देते हैं, उसको हम पेडिंग दे देते हैं। ये हमारे पास फॉर टाइमिंग ये विजिट यहाँ पर नहीं होगा, तो मैं टॉप से इसको पेडिंग दे देता हूँ और बॉटम से भी, और जो बाकी साइड्स हैं वहां से भी इसको मैं
पेडिंग दे देता हूँ थोड़ा सा। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम ये जो कॉलम है इसको हम क्या करते हैं, इसको हम एक पेडिंग विजिट के अंदर ले आते हैं, सही है। तो यहाँ पर हम क्या करते हैं डॉट ओके, हम कौन सा इसका कंस्ट्रक्टर यूज करते हैं, फ्रॉम लेफ्ट राइट टॉप बॉटम, ओके, फ्रॉम LTRB का मतलब है लेफ्ट टॉप राइट एंड बॉटम, सही है। तो लेफ्ट सेंस को पेडिंग देते हैं 20, टॉप सेंस को करते हैं लेट सपोज 100, राइट से इसको हम करते हैं 30 एंड बॉटम से इसको करते हैं, बॉटम से भी 30 पेडिंग देते हैं उसको, एंड देन लेट सेव इट। सो ये हमारे पास कुछ थोड़ा सा इसका डिजाइन सेट हो रहा है। अब टॉप से इसको पेडिंग थोड़ी कम है तो टॉप से थोड़ा ज्यादा कर देते हैं, और बाकी आप लोगों को मैंने बताया था जब एक्चुअल डिजाइन करते हैं तो आपके पास डिजाइनर का जो है ना वो एक्सवी फाइल होता है जो डिजाइनर ने डिजाइन किया होता है और उससे चीजों को मैनेज करना सिंपल होता है। सो राइट नाउ दिस इज व्हाट वी हैव। द सेकंड स्टेप इज जो लॉगिन का जो लॉगिन टू एंटोनिक्स म्यूजियम इसका जो टेक्स्ट है इसका स्टाइल हमने चेंज करना है। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये जो टेक्स्ट है इसका कलर कोड हम निकालते हैं, सही है। इसका कलर कोड हम कैसे निकालते हैं, लेट्स सी कि इसका कलर कोड अगर यहाँ पे इसका जो थीम गाइड है उसमें मेंशन हो तो हमें आसानी हो जाएगी, बट यहाँ पे कलर कोड इन्होंने आई थिंक नहीं दिया, तो बट आपके पास एक्चुअल डिजाइन होता है उसमें कलर कोड ऑलरेडी मौजूद होता है। देखते हैं अगर इन्होंने कहीं डिजाइन गाइड दिया हो इसका, वी डोंट हैव हियर हियर बट वी हैव कलर्स ओवर हियर जो कि एनी हाउ उन्होंने बताया नहीं है कि ये कलर्स कौन से हैं। कलर्स GT सुपर डिस्प्ले गैलरी, ओके, फॉन्ट अभी तक मैंने कस्टम जो फॉन्ट फैमिलीज हैं वो मैंने अभी तक यूज नहीं किए। आई होप सो के नेक्स्ट सेशन के लिए उसको मैं प्लान कर दूंगा जो फॉन्ट्स है उसको कैसे यूज कर सकते हैं। तो चलो मैं ये कलर यहाँ से उठा लेता हूँ, कलर पिकर के थ्रू मैं पिक कर लेता हूँ इसको। तो ये हमारे पास ये कलर है, ये मैंने रिसेंट पिक किया है, वो कौन सा है, ये पिक क्यों नहीं कर रहा, ओके आई डोंट नो, ओके सो चलें कलर यहाँ से फॉर टाइमिंग पिक नहीं हो रहा तो इसका हम कुछ और सोल्यूशन निकालते हैं। रेंडम भी कर लेते हैं इसका कलर, सही है, हम अपनी तरफ से कोई इसका कलर डाल देते हैं। सो हमारे पास ये जो टेक्स्ट है इसका हम साइज, तो साइज का भी हमें अंदाजा नहीं हो रहा वहां से, तो हम कुछ रैंडम स्टाइल इसमें यूज कर देते हैं, टेक्स्ट स्टाइल एंड इसका कलर क्या कर देंगे, ग्रीनिश टाइप है, इसका कोई कलर निकालते हैं कहाँ पर है, मुझे कलर नहीं मिलेगा यहाँ पर, चलिए इसका कलर ब्लैक ही रखते हैं फॉर टाइम बीइंग, सही है। कलर डॉट ब्लैक, इसका कलर ब्लैक हो गया है। अब इसका फॉन्ट साइज, फॉन्ट साइज में रखता हूं इसका 25 एंड फॉन्ट वेट डॉट बोल्ड, सही है। तो लॉग इन टू म्यूजियम,
सर ये फोन चेंज करने के लिए कौन से कीबोर्ड यूज होगा अगर हमें कोई फोन खरीदना फोन फोन है स्टाइल की आप बात कर रहे हैं? फोन स्टाइल की? बिल्कुल उसका अभी मैं नहीं बता रहा, उसका मैं चले देखता हूँ, दरमियान में अगर टाइम मिला उसकी तरफ मैं जब चला जाता हूँ कि फोन स्टाइल हमने कहाँ से चेंज करना है। फोन स्टाइल के लिए हमारे पास दो ऑप्शन हैं, एक हमारे पास एक पैकेज है गूगल फोन्स, तो वो पैकेज हम यूज कर सकते हैं। एक और भी ऑप्शन है, बट अभी तक मैंने पैकेजेस की तरफ नहीं किया और इम्पोर्ट्स की तरफ मैंने नहीं किया, तो इस बाहर से जो हम चीजें ऐप के अंदर डालते हैं, जैसे हमारे पास ग्राफिक्स हो गई है, दूसरी चीजें, तो इस वजह से मैं उन चीजों को फिलहाल अवॉइड कर रहा हूँ। सही है। दरमियान में हम करते हैं, एक सेशन में मैं वो डिस्कस करूंगा, बट आज के सेशन में हम उसको डिस्कस नहीं करते हैं। वो थोड़ा सा दो ऑप्शन होते हैं, एक हम फाइल्स इंपोर्ट करते हैं जो फॉन्ट्स के जो फाइल्स हैं, सही है, एसेट्स उसका जो एसेट्स हैं वो इंपोर्ट करते हैं, और दूसरा ऑप्शन है वो हमारे पास गूगल फॉन्ट्स का भी है, तो गूगल फॉन्ट्स हम यहाँ पे यूज कर सकते हैं, गूगल फॉन्ट्स की जो का जो पैकेज है वो हम यूज कर सकते हैं, बट राइट नाउ हम यूज नहीं कर रहे, जस्ट इस जो फॉर टाइमिंग हमारा फोकस है ना वो थोड़ा ये यूआई डिजाइन करने पे है। सही है, उसका लेआउट हम किस तरह डिजाइन करें। क्लियर? सो सर ओके, सो इफ दैट्स क्लियर गोइंग अहेड, लॉग इन टू म्यूजियम कुछ ज्यादा बड़ा लग रहा है मुझे, तो इसको 20 कर लेंगे, और आई थिंक दैट्स इनफ। सो दैट्स लॉग इन टू म्यूजियम। ओके, द अदर ऑप्शन इज ईमेल एड्रेस चेंज करना, सॉरी जो टेक्स्ट है वो ईमेल एड्रेस का है, उसका मैं टेक्स्ट चेंज कर देता हूँ। ईमेल एड्रेस है तो उसको मैं कर देता हूँ स्टाइल एंड टेक्स्ट स्टाइल ईमेल, सॉरी फॉन्ट साइज तो उसका ठीक है, फॉन्ट वेट भी ठीक है, उसका जस्ट मैं फॉन्ट कलर चेंज करता हूँ, कलर्स डॉट ग्रे, उसका कलर ग्रे टाइप है, एंड उसका फॉन्ट वेट में मिडल कर लेता हूँ, फॉन्ट वेट मीडियम फॉन्ट वेट को दे देते हैं अबाउट 500। जो 500 है ये क्या है? अच्छा फॉन्ट वेट, ये फॉन्ट वेट के हमारे पास नंबर्स होते हैं, सही है, डब्ल्यू के साथ। हाँ ये आप देख लें, फॉन्ट वेट हमारा जो है ये मीडियम है, सही है, अगर आपने 600 करना है तो ये हमारे पास क्या आ जाता है, 600 हमारे पास फॉन्ट वेट उसी भी बोल्ड आ जाता है। अब 900 भी है इसमें, सही है, ब्लैक एंड मोस्ट थिक, सही है, एंड सेम हमारे पास बोल्ड जो है उसका आई थिंक 700 है, 6 हमारे पास सेमी बोल्ड है 600, सही, तो मैं फॉर टाइमिंग उसको मीडियम रखता हूँ, सही है, आई थिंक इट लुक्स लाइक गुड इनफ। और उसके बाद हम क्या करते हैं, यहाँ पर इसकी जगह थोड़ी सी पैडिंग है, तो पैडिंग के लिए है हम इसको दे देते हैं साइज बॉक्स, एंड देन साइज बॉक्स की जो साइज है हाइट है उसको मैं करता हूँ 20 करता हूँ। ओके सो फॉर नाउ इट लुक्स गुड। हमारे पास जो दूसरी चीजें हैं उनमें हमारे पास जो सबसे इम्पोर्टेंट है वो ये टेक्स्ट फील्ड है, सही, इस टेक्स्ट फील्ड का डिजाइन है। अब इस टेक्स्ट फील्ड का डिजाइन जो है इसको हमने चेंज करना है, सही है। अब जिस सर हमने बॉक्स डेकोरेशन पढ़ी है, कंटेनर कंटेनर के अंदर कंटेनर को हम मुख्तलिफ उसका डिजाइन स्टाइल चेंज कर सकते हैं, सही है, बॉक्स डेकोरेशन था, सही है। अब जो यहाँ पर हमारे पास जो टेक्स्ट फील्ड है इसको चेंज करने के लिए हम यूज करेंगे इनपुट डेकोरेशन। अब इनपुट डेकोरेशन हम यहाँ पर यूज करेंगे, तो ये हमारा था टेक्स्ट फील्ड ईमेल एड्रेस वाला, सही, यहाँ पर हम आते हैं इसका फर्स्ट डेकोरेशन करते हैं, सही है, इसको हम देते हैं इनपुट डेकोरेशन, ओके। सो इनपुट डेकोरेशन में फर्स्ट ऑफ ऑल इसका ये जो बॉर्डर है ना, सिंगल बॉर्डर जो आपको नजर आ रहा है ये हमने हटाना है, सो बॉर्डर इनपुट ओके।
okay, so it says इसको हम नहीं कर सकते, ओके इसका रेक्टेंगुलर बॉर्डर था, राउंड रेक्टेंगल बॉर्डर, सही है, राउंड बॉर्डर कैन नॉट बी असाइन टू पैरामीटर ऑफ इनपुट बॉर्डर, एक मिनट, इसमें हम बॉर्डर यूज करते थे, कौन सा था बॉर्डर, बॉर्डर साइड के लिए, इनपुट बॉर्डर डॉट ऑल था, सही है, ये मेरे ध्यान में नहीं आ रहा, इनपुट एक मिनट, बॉर्डर बॉर्डर भी नहीं दे रहा, ओके सो यहाँ पर हम स्टक है, हमने यहाँ पर क्या यूज करना है, सही है, हम थोड़ा सर्च कर लेते हैं कि यहाँ पर मैं क्या यूज कर सकता हूँ, तो सिंपल आप टेक्स्ट सिंपल लिखते हैं कि टेक्स्ट फील्ड बॉर्डर फ्लटर, सही है, तो आपको कोई ना कोई हेल्प सामने आ जाएगी, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास है स्टैक ओवरफ्लो का, असल में ये मैं सारी चीजें कर रहा हूँ आपको समझाने के लिए कि आपको समझ आ जाए अगर कहीं पे आपको आप स्टक हैं, ताकि आप अपने इश्यूज को रिजॉल्व कर सकें, सही है, इसको आप देखें, इसको ये बॉर्डर चाहिए, तकरीबन ऐसा बॉर्डर हमें भी चाहिए, हम देखते हैं यहाँ पर, ये देखें टेक्स्ट फील्ड आउटलाइन इनपुट बॉर्डर है, सही है, जो कि मेरे ध्यान में नहीं आ रहा था, तो हम यहाँ पर ये आउटलाइन इनपुट बॉर्डर यूज करते हैं, तो बॉर्डर में हम क्या देंगे, आउटलाइन इनपुट बॉर्डर, अच्छा अभी जो अभी आउटलाइन इनपुट बॉर्डर है, इसमें हमारे पास बहुत सारे फील्ड्स हैं, सही है, बॉर्डर साइड है, सही, बॉर्डर रेडियस का कितना होगा, सही, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम करते हैं बॉर्डर रेडियस, तो बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर, मतलब सबको हमने देना है बॉर्डर रेडियस, उसको 20 कर देते हैं, अच्छा इसमें कलर भी होगा, अच्छा वो इसमें नहीं आ रहा, तो वो बॉर्डर साइड में आएगा, सही है, बॉर्डर डॉट ऑल, बॉर्डर साइड, एंड यहां पर आप क्या कर सकते हैं बॉर्डर में, इसका विड्थ भी दे सकते हैं, इसका जो है ना वो कलर भी दे सकते हैं बॉर्डर का, कलर एंड इसको हम करते हैं कलर्स डॉट मेरिट करता हूँ, टाइम भी सही है, इसका मैं विड्थ करता हूँ लेट सपोज 4, ठीक है, आपको चीजें तो समझाने के लिए ना, ये देखें उसका बॉर्डर भी आ गया है, तो कलर क्यों नहीं आ रहा, रेड कलर इसका आना तो रेड चाहिए, ये हमने रेड यूज किया हुआ है, इसका विड्थ भी आना चाहिए, चलो रिस्टार्ट करते हैं, देखते हैं इसको, ओके तो अब यहां पर अगेन मसला आ रहा है, सही है, हम जो कलर यूज करना चाहते हैं वो कलर नहीं आ रहा यहां पर, सही है, एक्चुअली ये टेक्स्ट फील्ड जो है ना, टेक्स्ट फील्ड बॉर्डर जो है, इसमें बहुत सारी चीजें होती हैं, अब आई थिंक इसमें क्या है, इसमें है इनएक्टिव का, इनएक्टिव में क्या होगा इसका कलर, सही है, इनएक्टिव में बॉर्डर का कलर क्या होगा, तो अब उसको थोड़ा सा यहाँ पे एक नजर देख लेते हैं, ये देखें आउटलाइन इनपुट बॉर्डर, उसका बॉर्डर है एंड देन इनपुट डेकोरेशन इनपुट बॉर्डर, इसको कलर इन्होंने कलर डॉट टी अब सेलेक्ट कर लें तो उसका कलर ये आएगा, अच्छा इनपुट डेकोरेशन एडिटिंग कंट्रोलर आउटलाइन इनपुट बॉर्डर डेकोरेशन इनेबल बॉर्डर, अब इसमें हमारे पास दो बॉर्डर हैं, एक इनेबल बॉर्डर है, एक हमारे पास बॉर्डर है, तो इनेबल बॉर्डर में इन्होंने कलर व्हाइट दिया हुआ है एंड देन सही, अब अगर हम यहां पर देखें इनपुट डेकोरेशन को, इनपुट डेकोरेशन की जो क्लास है इसमें बॉर्डर्स की तरफ हम कराते हैं, इसे बहुत सारे फील्ड है ना,
ये देखें, डिसेबल्ड का बॉर्डर कलर बॉर्डर स्टाइल क्या होगा, इनेबल के केस में बॉर्डर स्टाइल क्या होगा, और बॉर्डर इसका क्या होगा। सही है, इसमें तीन ऑप्शन है। सही है, अब हम क्या करते हैं, अब हम करते हैं राइट नाउ इसको करते हैं डिसेबल के फॉर्म में, कि जब डिसेबल होगा मतलब डिसेबल मींस कि जब यहां पर हमने क्लिक नहीं किया, सही है, तो उसका कलर क्या होगा। सही, तो हम उसको चेंज करते हैं, उसको हम फिक्स करते हैं अपने लिए। तो इसको मैं करता हूं, ये बॉर्डर था, मैं करता हूं यहां पर डिसेबल बॉर्डर, और इसी को मैं कॉपी पेस्ट कर लेता हूं वहां पर। इसमें एक और भी चीज है, इसका मेन वजह वो भी हो सकती है। अब ये देखें, जब इनेबल होगा तो उसका बॉर्डर कलर क्या होगा। सही है, अब यहां पर जो नॉर्मली है ये है, ये इनेबल बॉर्डर कलर आ रहा है। सही, तो अगर कहीं पे आपको इस तरह इशू आता है तो ये सारी डॉक्यूमेंटेशन आपके साथ ऑलरेडी यहाँ पर मौजूद है। इनको मैं हटा देता हूँ फॉर टाइमिंग, यहाँ से इस पे क्लिक करते हैं तब हमारे पास वो बॉर्डर कलर चेंज हो रहा है। सही है, तो अगर आप लेट सपोज चाहते हैं कि आपका बॉर्डर कलर अलग अलग आ जाए, ये सेलेक्ट हो जाए, इसका आई थिंक इसको है फोकस्ड, जब आप फोकस करते हैं इसको ना, तब आपका बॉर्डर कलर क्या होगा। सही है, लेट सपोज मैं यहां से उठाता हूँ ना, जब इसको मैं क्लिक करता हूँ, जब यहाँ पर हम क्लिक करते हैं, जब इसमें राइटिंग करते हैं उसको, वो हमारे पास इसका फोकस्ड फॉर्म होता है। इसको लेट सपोज मैं करता हूँ कलर डॉट ग्रीन करता हूँ इसको। अब ये देखें, जब हमारा ये सिलेक्टेड नहीं था तो उसका कलर क्या आ रहा है, हमारा ये वाला इनेबल का बॉर्डर आ रहा है। अब इसको लेट सपोज मैं क्लिक करता हूँ, देखें आपका कलर चेंज हो रहा है। तो आपने जो कस्टमाइजेशन आपको चाहिए आप यहाँ पर उसको कर सकते हैं। सही, और वापस आते हैं अपने डिजाइन की तरफ। तो डिजाइन में क्या है, वो ग्रे टाइप कलर है उसका। सही है, और उसका जो बॉर्डर रेडियस है वो भी थोड़ा कम है, हमने थोड़ा ज्यादा यहाँ पर रखा हुआ है। सही, और दोनों केसेस में सेम है, एक्टिव नहीं इनएक्टिव, दोनों केसेस में इसका कलर सेम है, तो दोनों को हम सेम रख देते हैं यहाँ पर। सही है, जो फोकस है उसको हम कर देते हैं यहाँ पर, ये थोड़ा हमने ज्यादा रखा हुआ, इसको हम 10 कर देते हैं। कलर हमारे पास है ग्रे टाइप। सही है, तो ग्रे कलर ही हम ये रख देते हैं, कलर डॉट ग्रे, एंड इसका विड्थ हम रख देते हैं 1। एंड सेम इसको भी हम चेंज कर देते हैं। अभी देखें, सही है, तो तकरीबन तकरीबन जो हमें चाहिए था वो बन गया है। क्लियर, अब जो दूसरा है, अब क्या है इसमें, ये जो ऊपर आपको ईमेल एड्रेस नजर आ रहा है, ये इसका इनके दोनों में थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा फासला है, तो उसको हम थोड़ा सा कम कर लेते हैं। और ये कलर जो है ना, ये कलर भी थोड़ा ज्यादा ग्रे आ रहा है, तो हम ग्रे का कोई वो यूज करते हैं, ग्रे का लेट्स सपोज मैं करता हूँ इसका 100। सही है, सॉरी मैंने गलत का यूज कर दिया है, ये कलर था ना ग्रे, इसका मैं इसकी मैं ओपेसिटी रखता हूँ लेट्स सपोज 500, इसको भी करते हैं 500। सही है, अच्छा इतना डिफरेंस नहीं आ रहा कलर में, चलो एनी हाउ फॉर टाइमिंग ग्रे ही सही है। अगर आपको उसका कलर कोड मिल जाए, आप डायरेक्टली यहाँ पर कलर कोड डाल दें तो वो सेट हो जाएगा। सही है, अब इसमें जो ये ईमेल एड्रेस का जो फील्ड नजर आ रहा है यहाँ पर, इनके दरमियान थोड़ा सा वो है, थोड़ी सी पैडिंग मौजूद है, उसको मैं पैडिंग दे देता हूँ, पैडिंग या साइज बॉक्स जो मैं डाल देता हूँ, हाइट एंड हाइट इज 10। तो हमारा जो स्टाइल है तकरीबन वो बन गया है। So,
अब अगर आप लोग देख लें तो नीचे जो पासवर्ड का फील्ड है उससे भी सेम स्टाइल है, सही। तो हम क्या करते हैं, इसको हम एक कस्टम विजिट बना लेते हैं। ये जो हमारे पास ये जो फील्ड है ना, ये पूरा ईमेल का जो टेक्स्ट फील्ड है, इसको हम यहां से उठाकर इसको हम एक कस्टम टेक्स्ट विजिट बना लेते हैं, सही है। और जितनी भी चीजें हम उसको पास करते हैं, तो कस्टम विजिट में आता हूं, यहां पर मैं बनाता हूं कस्टम टेक्स्ट फील्ड, कस्टम टेक्स्ट फील्ड। यहां पर मैं एक स्टेटलेस विजिट बनाता हूं, उसको मैं करता हूं कस्टम टेक्स्ट फील्ड, एंड यहां पर इंपोर्ट करते हैं, एंड यहां से मैं रिटर्न करता हूं क्या। Why bro was the option was the issue? ओके, यहां पर कोई मसला है। यस, मसला क्या है अभी? मसला ये है कि भाई तुम 2 विजिट्स कैसे रिटर्न कर सकते हो यहाँ से, सही है। तो हम 2 विजिट्स यहाँ से रिटर्न कर रहे हैं, तो हम क्या करेंगे, इसको एक कॉलम के अंदर ऐड कर देंगे, कॉलम, एंड देन कॉलम के अंदर चिल्ड्रन, सो नाउ इट्स परफेक्ट। वो वहां से तो चला गया है, अब यहाँ पे मैं क्या यूज करता हूँ इसकी जगह, कस्टम टेक्स्ट फील्ड का जो विजिट मैंने अभी बनाया ना कस्टम, वो मैं यूज कर लेता हूँ यहाँ पर। इसको इंपोर्ट करते हैं, ये देखें, सही है। वो बिल्कुल असल में मैं इसमें मैंने एक कॉलम लगाया हुआ है, तो कॉलम में मैं क्या कर दूंगा, उसको मैंने लेफ्ट अलाइन करना है, तो इसको कर देंगे क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट, इसकी क्रॉस एक्सिस अलाइनमेंट डॉट लेफ्ट, सॉरी डॉट स्टार्ट, सही है। तो वो बिल्कुल सेट हो गया है, क्लियर। अब हमने करना क्या है, यही सेम काम हमने यहां पर भी करना है, तो व्हाई नॉट डू इट ओवर हियर एज वेल। सो कस्टम टेक्स्ट फील्ड का जो विजिट है, अब ये देखें, लेट्स सपोज अभी मेरे पास साइन अप का फॉर्म भी है, सही है, तो उसमें भी इतने सारे फील्ड्स होंगे, तो मतलब मैं एक कस्टम टेक्स्ट विजिट बना के, टेक्स्ट फील्ड का जो विजिट है उसको मैं बना के उसको मैं मल्टीपल जगहों पे यूज कर सकता हूँ, सही। बट अभी यह है कि यहाँ पर ये इस ईमेल एड्रेस का ये टाइप चेंज होगा यहाँ पर, सही है। अब इसके अंदर जो दूसरे फंक्शन है वो चेंज होंगे, जबकि पासवर्ड का अगर आपका टेक्स्ट फील्ड हो तो उसमें क्या होता है, उसमें आपके पास वो टेक्स्ट नजर नहीं आता। अच्छा, अभी जो इशू आ रहा है ना, ये असल में जब आपका कीबोर्ड ऊपर आता है तो वो ओवरफ्लो हो जाता है, आपका जो बाकी टेक्स्ट है वो ओवरफ्लो हो जाता है। तो इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए आपने क्या करना है, हमारे पास एक विजिट है जिसको हम बोलते हैं सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू, सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू। तो उसे क्या होता है, जब ये नीचे से ऊपर आता है कीबोर्ड, तो बाकी जो विजिट्स हैं वो ऊपर स्क्रॉल अप हो जाते हैं। ये देखें, मैं दोबारा इसको ओपन करता हूँ, तो ये बाकी विजिट्स को मैं स्क्रॉल भी कर सकता हूँ, सही है। यहाँ पर पहले ये मैं नहीं कर सकता था, बट अभी कर सकता हूँ, सही है। और मेरे पास वो जो दूसरा इशू था ओवरफ्लो का, वो इशू भी नहीं आ रहा। तो यहाँ तक हमारा जो बेसिक टेक्स्ट फील्ड्स का डिजाइन है वो बन गया। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो इन दोनों जो टेक्स्ट फील्ड है इसको हमने चेंज करना है। अब हमारे पास ये जो ऊपर था वो तो टेक्स्ट फील्ड, सॉरी पासवर्ड का फील्ड था, अब ये नीचे जो है, सॉरी ऊपर ईमेल था, नीचे पासवर्ड है, बट पासवर्ड हम चाहते हैं कि वो पासवर्ड हमें ना दिखे, वो डॉटेड डॉटेड वैल्यूज हमारे पास आ जाए, वो स्टेरिक टाइप्स आ जाएंगे, देखें डॉटेड वैल्यूज हमारे पास आ जाए। तो इसके लिए हमारे पास टेक्स्ट फील्ड में एक ऑप्शन है, ये अच्छा, फर्स्ट ऑफ ऑल इन ये जो लेबल है उसको चेंज करते हैं फर्स्ट, क्योंकि हमारे पास जो पासवर्ड का लेबल है वो चेंज है, ये ऊपर जो लेबल आपको नजर आ रहा है, और ईमेल का लेबल चेंज है, सही। इसको हम फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे डायनेमिक करते हैं, तो मैं यहाँ पर एक स्ट्रिंग, इसको मैं लेबल कर देता हूँ स्ट्रिंग लेबल, एंड फाइनल करते हैं इसको फाइनल स्ट्रिंग लेबल, एंड देन यहाँ पर मैं क्या बनाऊंगा, एक और फाइनल फंक्शन ऑन चेंज, सही।
एंड जो थर्ड है वो होगा फाइनल बूल इज पासवर्ड, कि ये पासवर्ड का फील है या नहीं है, सही है। और इसी के बेसिस पे मैं अभी यहाँ पर लॉग इन स्क्रीन, इसको मैं ऑप्शन देता हूँ यहाँ पर पोजिशनल आर्गुमेंट्स को मैं देता हूँ, सही है। पोजिशनल आर्गुमेंट्स का आई थिंक आपको अभी आइडिया हो गया होगा। लेबल एंड दिस डॉट ऑन चेन एंड दिस डॉट एज पासवर्ड, सॉरी, तो ये हमारे पास पोजिशनल इसके आर्गुमेंट्स हो गए हैं। सो अंटिल नाउ हमारा मोस्टली काम हो चुका है, क्लियर। सो इसका कंस्ट्रक्टर था, इसमें मैंने ये ऑप्शन डाल दिए हैं। अब मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर मैं जब टेक्स्ट फील्ड बनाऊंगा तो ये तो कस्टम टेक्स्ट फील्ड था, और सॉरी मैंने गलत जगह भी बना लिया है ये सारे, यहाँ पर हमें नहीं चाहिए थे, हमें यहाँ पर टेक्स्ट फील्ड के उसमें चाहिए थे जो कस्टम विजेट है। ये एड इसको कर देते हैं कस्टम टेक्स्ट फील्ड। सो अब यहाँ पर मैं जब कस्टम ये टेक्स्ट फील्ड यूज कर रहा हूँ, इसको मैं क्या दूंगा, जो ऊपर टॉप का लेवल है उसको मैं यहाँ से पास कर लूंगा, सही है। उसको मैं करता हूँ ईमेल एड्रेस, ईमेल एड्रेस, एंड जो दूसरा है उसको फॉर टाइमिंग में पास नहीं करता। अब देख लें दोनों का चेंज तो आना चाहिए, बट वो चेंज नहीं आ रहा, उसकी एक वजह है अभी मैं बताता हूँ उसको। स्लैश स्क्रीन था एंड देन वी ऑन लॉगिन स्क्रीन, अब देखें वो चेंज नहीं कर रहा, बट लेवल तो हमने यहाँ पर ये लेवल रखा हुआ है, बट यहाँ पर हमने ये देखें, तो इसको मैं क्या कर देता हूँ डॉलर लेबल। अभी ईमेल का मैंने क्या पास किया था, ईमेल एड्रेस, दूसरे का मैंने पास नहीं किया तो वो नल आ रहा है, सो दैट्स व्हाई इसको मैं क्या करता हूँ। अच्छा, इसमें हमारे पास एक और ऑप्शन है कि आपके पास जो रिक्वायर्ड टेक्स्ट फील्ड होता है, अब लेबल है, ये लेबल मुझे यहाँ पे चाहिए था बट यहाँ पे मैंने नहीं दिया, उसके लिए मेरे पास यहाँ पे नल आ रहा है, तो इसको मैं क्या कर सकता हूँ, इसको मैं एट द रेट रिक्वायर कर लें रिक्वायर्ड, सही। तो जब आप ये नहीं देंगे ये फील्ड, तो आपको ये देखें यहाँ पे आपको ये मेंशन हो रहा है कि यार द पैरामीटर लेबल इज रिक्वायर्ड, तो आपको यहाँ पर ये शो होगा। इसको मैं करता हूँ पासवर्ड, सॉरी लेबल मैंने गलत दे दिया है, ये देखें सही। अब यहाँ पे इसके दिन के दरमियान कुछ थोड़ा सा फासला है, तो उसको साइज बॉक्स के थ्रू मैं दे देता हूँ, साइज बॉक्स 30। सो हमारा ये तकरीबन वो यूआई बन गया है, क्लियर। तो हमारे पास ईमेल का एड्रेस पासवर्ड का सेक्शन भी हो गया है। अब यहाँ पर मैं देखता हूँ यहाँ पर क्या है, यहाँ पर मैं टेक्स्ट लिख सकता हूँ, बट यहाँ पर भी मैं वही टेक्स्ट लिख रहा हूँ, सही है। तो यहाँ से यहाँ पर देखें जो इस पासवर्ड का फील है ना, अच्छा अब पोजिशनल आर्गुमेंट्स में एक और बात है, इसको आप जो है ना बाय डिफॉल्ट वैल्यूज दे सकते हैं, सही है। लेट सपोज पासवर्ड है ना, तो हर एक तो पासवर्ड नहीं होगा, पासवर्ड बहुत कम होंगे, उसको मैं बाय डिफॉल्ट क्या करता हूँ, मैं फॉल्स दे देता हूँ। तो इसका पर मतलब क्या है, जब मैं कोई वैल्यू पास नहीं करूंगा इसको कंस्ट्रक्टर में, तो मतलब वो बाय डिफॉल्ट फॉल्स आएगी, ये बाय डिफॉल्ट इसमें ये वैल्यू आएगी, क्लियर। तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ फिर, ओके सो यहाँ पर हमारे पास टेक्स्ट फील्ड के अंदर एक ऑप्शन है ऑब्स्कर, ऑब्स्कर टेक्स्ट। तो ऑब्स्कर टेक्स्ट का मतलब होता है कि आप टेक्स्ट को आप छुपाना चाहते हैं या नहीं, सही है। तो उसको मैं वो एस पासवर्ड का फील्ड पास करूंगा, सही है। तो पासवर्ड के केस में वो हमारे पास ट्रू आएगा, तो यहां पर हमारे पास जो टेक्स्ट होगा वो ऑब्स्कर हो जाएगा, क्लियर। तो यहां पर मैं क्या करता हूँ, एस पासवर्ड, इसको मैं ट्रू पास करता हूँ। अभी देखें, ये देखें जो पासवर्ड का सेक्शन है आपका, वो टेक्स्ट ऑब्स्कर आ रहा है, आप जितना भी लिख लें चीजें यहाँ पर ही वो ऑब्स्कर आ रहा है, क्लियर। और यहाँ पर ईमेल एड्रेस में हमने पास नहीं किया कुछ भी, तो बाय डिफॉल्ट एस पासवर्ड का जो है ना वो बाय डिफॉल्ट फॉल्स आएगा और ऑब्स्कर नहीं होगा यहाँ पर आपका। आई होप इट्स क्लियर, सही। अगर ये क्लियर है हम क्या करते हैं फिर, अच्छा यहाँ पर थोड़ा सा वो है,
जो सिंगल चाइल्ड स्कॉल वीव था ये मैंने गलत जगह डाला है, इसको भी यहाँ उठा के इस बॉडी के सेक्शन में पूरा डाल देते हैं। हाँ, सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल वीव, आपको पूरा स्क्रीन स्क्रॉल होगा, ये देखिए सही है। पहले ये टेक्स्ट गायब हो रहा था ऊपर, तो इसकी वजह से मैंने इसको ठीक कर दिया है। सो अंटिल नाउ हमारा जो यहां तक का डिजाइन है वो हो गया है। नाउ द नेक्स्ट स्टेप इज टू डिजाइन दिस बटन, ओके, फॉरगॉट पासवर्ड। सो फॉरगॉट पासवर्ड की तरफ हम आते हैं। फॉरगॉट पासवर्ड का जो टेक्स्ट था, फॉरगॉट पासवर्ड इज हियर, यस, इसका हम स्टाइल चेंज करते हैं, सही है। टेक्स्ट स्टाइल इसको हम करते हैं कलर्स का, कलर्स डॉट ब्लू, एंड दूसरा जो चीज है वो है इसका कलर थोड़ा सा डार्क ब्लू है, सही है, इसको ब्लू एक्सटेंड कर देते हैं, सही। एंड उसका जो है ना इसमें एक फील है, अंडरलाइन करना है इसको हमने भी, तो टेक्सटाइल में वो है या नहीं है आई डोंट नो, बट अंडरलाइन करना है उसको, आई थिंक यहाँ पे होगा, ओके। सो अब मुझे नहीं पता कि इसको हमने अंडरलाइन कैसे करना है, सही है, हम सर्च कर लेते हैं यहाँ पर, फ्लटर अंडरलाइंड टेक्स्ट फ्लटर, हाउ टू अंडरलाइन, आपको यहां पर मिल जाएगा, सही है। सो ये देखें डेकोरेशन में हम उसको दे सकते हैं, क्लियर। सो यहां पर आप इस तरह हेल्प ले सकते हैं, यहां से डेकोरेशन है इसमें, तो टेक्स्ट डेकोरेशन डॉट अंडरलाइन, सही है, ये देखें सही है, आपके पास जो टेक्स्ट है वो अंडरलाइन हो गया है। इसमें और भी है आपके पास ऑप्शन, चेक थ्रू भी है, टेक्स्ट डेकोरेशन डॉट लाइन थ्रू, सॉरी लाइन थ्रू मतलब वो लाइन जो बिल्कुल मिडल में आ जाता है उसका, वो क्रॉस इस तरह करते हैं, सही है, बट हमें जस्ट अंडरलाइन चाहिए था तो मैंने अंडरलाइन रख देते हैं उसको। सो यहाँ तक ये भी हो गया है। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो हमने बटन डिजाइन करना है। सो बटन डिजाइन की तरफ आते हैं, यहाँ तक हमारा डिजाइन हो गया है। फॉरगॉट पासवर्ड का थोड़ा सा वो उसमें पैडिंग है, उसको थोड़ी सी पैडिंग देते हैं यहाँ से, फॉरगॉट पासवर्ड इज हियर, एंड देन लेट्स हैव सम पैडिंग, साइज बॉक्स इसको हाई देते हैं हम 30 के, सही, बट 30 थोड़ा ज्यादा लग रहा है तो उसको 20 कर देते हैं, और बाकी आप लोगों की मर्जी, अगर आपने बाद में चेंज करना है जिस तरीके से सेट करना है उसको आप सेट कर सकते हैं। अच्छा, अब यहाँ पर ये जो बटन है इसको सही, अब बटन हमें बिल्कुल एंड में चाहिए यहाँ पे ना, तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पर, मैं एक विजिट है स्पेसर का, स्पेसर का मैंने फर्स्ट सेशन में भी बताया था, स्पेसर क्या क्या करता है, जो आपके पास जितना स्पेस बाकी है उसको ले लेता है, एक्स्ट्रा स्पेस पूरा वो ले लेता है, तो इसको मैंने स्पेसर दे दिया है, तो ये देखें ये क्या की व्यवस्था है। अच्छा, अब स्पेसर का यहाँ पर मसला हो रहा है क्योंकि हमने यहाँ पर यूज किया हुआ है सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू, सही है, तो सिंगल चाइल्ड स्क्रॉल व्यू में ये मसला करेगा, ये काम नहीं कर रहा, फिक्स साइज नहीं है, सही है ना। तो इसको हम कैसे फिक्स कर सकते हैं, इसको हम ऐसे फिक्स कर सकते हैं कि हमारा जो ये पैडिंग का विजेट है ना, ये कॉलम था, कॉलम को हम साइज देंगे, बट कॉलम को हम साइज नहीं दे सकते, सही है। इसको मैं क्या, इसको मैं कंटेनर के अंदर रख लेता हूँ और इस कंटेनर को मैं साइज देता हूँ हाइट। अच्छा, अब यहाँ पर इस कंटेनर को मैंने साइज कितनी देनी है, जितनी हमारे पास स्क्रीन की साइज है, सही है। अब स्क्रीन की साइज हम किस तरह फाइंड कर सकते हैं, उसके लिए हम मीडिया क्वेरीज यूज कर सकते हैं, सही है। तो मीडिया क्वेरीज असल में किस लिए यूज होती है, आपको स्क्रीन का जो है ना वो साइज बताने के लिए, कि लेफ्ट पे कितना साइज है, हॉरिजॉन्टल कितना साइज है, वर्टिकल कितना साइज है, कुछ और भी चीजें हैं, बट हम उसको राइट नाउ डिस्कस नहीं करते, जस्ट हाइट एंड वेट को हम देखते हैं। तो मैं यहाँ पर यूज करूंगा मीडिया क्वेरी, तो मीडिया क्वेरी डॉट ऑफ कॉन्टेक्स्ट एंड डॉट डॉट साइज, मुझे फोटोमिक साइज चाहिए और साइज में मुझे हाइट चाहिए, तो जो कंटेनर था उसको मैंने कितना हाइट दिया है, जो हमारे पास स्क्रीन की हाइट है,
बट स्टिल वो बटन मुझे नहीं दिख रहा। ओके सो लेट्स रिस्टार्ट इट। Okay, again, it's having issue. I don't know why. Itna zyada space to isko nahi lena chahiye, itna hi le raha. Size container and container ke andar humne kya use kiya hai? Padding hai. Sorry. Isko yahan se hata ke jo upar padding ka widget hai, usko bhi hum isme wrap kar lenge. Sahi hai? To अभी सेट हो जाएगा, सही है? क्योंकि असल में वो पेडिंग को हम उसमें नहीं ला रहे थे, अब पेडिंग भी कंटेनर के अंदर आएगी, सही है? और कंटेनर के अंदर हमें पेडिंग विजिट की जरूरत भी नहीं है। इसको मैं रिमूव कर देता हूँ। कंटेनर के अंदर सॉरी कंट्रोल जी करते हैं, पहले हम यहाँ से ये वैल्यू उठाते हैं कंट्रोल एक्स एंड देन ये पेडिंग का जो वैल्यू है उसको मैं रिमूव सॉरी मैं कॉपी करता हूँ यहाँ से। मैं रिमूव कर रहता हूँ क्योंकि कंटेनर के अंदर हमारे पास अपनी पेडिंग मौजूद होती है, सही है? तो उसको हम यूज कर सकते हैं, सही? तो हमने कंटेनर की अपनी पेडिंग यूज की है। अब बॉटम से थोड़ी मुझे पेडिंग थोड़ी और ज्यादा चाहिए, क्योंकि अगर आप डिजाइन में देख रहे तो बॉटम से इसको थोड़ी पेडिंग मिली हुई है, तो बॉटम की पेडिंग थोड़ी सी मैं यहाँ पर और दे देता हूँ। So from bottom we need around इसको मैं 50 करता हूँ, सही है? तो बटन थोड़ा सा ऊपर आ गया है, सही है? बाकी स्क्रीन हमारा एडजस्ट हो गया है जिस तरह हमें चाहिए था। एंड लॉग इन बटन है उसको हमने चेंज करना है। अच्छा, इसकी हमने डेकोरेशन करनी है। शेप है फर्स्ट इसकी, तो शेप तो ऑलरेडी सही है। सॉरी शेप राउंड रेक्टेंगल अब ये जो बटन है फर्स्ट ऑफ ऑल इसको हमने थोड़ी पेड़ चलिए इसको फॉर टाइमिंग शेप को मैं नहीं करता, फॉर टाइमिंग हम उसकी तरफ आते हैं। इसको तो इस बटन को थोड़ी इंटरनल पेडिंग चाहिए, तो इसको मैं ये जो टेक्स्ट है इसको मैं पेडिंग विजेट के अंदर डाल देता हूँ। एंड फ्रॉम ऑल साइड दिट्स ओके, फ्रॉम ऑल साइड से मैं करता हूँ 10 विजिबल नहीं होगा इतना, इसको कर दे 20, ये देखें सही है? मतलब लेफ्ट राइट से भी इसको पेडिंग मिल गई है जो टेक्स्ट विजिट है, बट लेफ्ट राइट पे मैटर ही नहीं करता क्योंकि ऑलरेडी उसमें स्पेसिंग मौजूद है, पेडिंग है उसके पास ना। अगर आपने देखना है दोबारा से फ्लैट इंस्पेक्टर के थ्रू आप इसको इंस्पेक्ट कर सकते हैं। ये देखें इसको 20-20 पेडिंग मिली, लेफ्ट राइट पे भी 20 पेडिंग मिली हुई है जो टेक्स्ट का विजिट है, सही है? अगर आप चाहते हैं कि लेफ्ट राइट से इसको ना मिले तो इसको हम जस्ट सिमेट्रिक करके इसको हमने वर्टिकल कर देंगे, जो वर्टिकल स्पेसिंग है इसको हमने जस्ट वर्टिकल स्पेसिंग दे दिया है। ये देखें अब जो वर्टिकल इसको पेडिंग मिली थी ना वो खत्म हो गई है, सही? तो इंस्पेक्टर को वापस ऑफ करते हैं। क्लियर? सो इट्स क्लियर। सो शेप, तो बटन का जो शेप है उसकी तरफ हम आते हैं क्योंकि इसको जो एजेस है ना उसको हमें थोड़ा सा राउंड करना है, सही है? तो राउंड रेक्टेंगल बॉर्डर एंड देन हम यहाँ पे क्या कह रहा है भाई, इस बॉटम शीट सॉरी हम कहाँ पे आ गए हैं? सॉरी हम वाला जगह पे आ गए। आप लोग भी नहीं बताते हैं कि आप गलत जगह पे काम कर रहे हैं। सो ख्याल रखना है कि हमने काम कहाँ पर करना है। सो दिस वॉज द पेडिंग विजिट और यहाँ पर हमने इसको शेप देना है। सो राउंड रेक्टेंगल बॉर्डर एंड राउंड रेक्टेंगल बॉर्डर में हम फिर यहाँ पर बॉर्डर रेडियस दे सकते हैं, सही? बॉर्डर रेडियस डॉट सर्कुलर और इसको हम करते हैं तकरीबन इसका भी मैं बॉर्डर रेडियस 10 ही आएगी, सही है? उसके ये एजेस देखें थोड़े राउंड हो गए हैं, सही?
अब इसका कलर हमने चेंज करना है, तो इसका कलर भी हम चेंज कर सकते हैं यहाँ से कलर, एंड कलर इसका थोड़ा सा जो पिंकी टाइप कलर है, कलर्स डॉट पिंक, एंड पिंक का पता नहीं कौन सा वर्जन है, चलो पिंक में हम करते हैं क्योंकि मैं कलर में इतना माहिर नहीं हूँ। तकरीबन तकरीबन हमने हमने थोड़ा ज्यादा कर दिया है, सही है। मेरा ख्याल में कलर बहुत अजीब सा लग रहा है, चलो इसको पिंक नहीं करते हैं, रेड करते हैं और रेड का कोई वर्जन डाल देते हैं इसमें, रेड का एक्सेंट अभी सही है। सही, तो हमारा ये बटन बन गया है। अब यहां पर अगर आप देख लें बटन को, तो ये बटन फिट लग रही है, बट ये इस बटन में थोड़ा मसल लग रहा है। क्या मसला हो सकता है? ये जो बटन यहाँ पर यूज हुई है, ये रेस्ट बटन नहीं, ये फ्लैट बटन है, सही है। इसका 3D शेप नहीं बन रहा इस बटन का, सही है, बट इस बटन का 3D टाइप शेप बन रहा है, ये देखें इसको, क्योंकि यहाँ पर इसको थोड़ा सा हम बोलते हैं शेडो है, शेडो मिला हुआ, सही है। तो रेस्ट बटन के लिए हम क्या यूज करते हैं? फ्लैट बटन यूज करते हैं। बाकी सारे पैरामीटर्स अगर वो हो, ये देखें अभी अभी फिट है, सही। तो अपने डिजाइन को इस तरह एडजस्ट कर सकते हैं। तो जो यहाँ पर डिजाइन मेंशन था, तो तकरीबन तकरीबन हमने वो डिजाइन बना लिया है। यहाँ पर जो डिजाइन था, हमने इसके कलर्स में थोड़ा सा इशू है, कलर्स एग्जैक्टली वही नहीं है जो कलर यहाँ पे थे, और बाकी जो बटन का टेक्स्ट है इसको हम थोड़ा सा चेंज कर लेते हैं। टेक्सटाइल जो है स्टाइल एंड टेक्स्ट स्टाइल, इसको हम फॉन्ट साइज थोड़ा ज्यादा कर लेते हैं, फॉन्ट साइज एंड फोर्थ फॉन्ट साइज को कर लेते हैं 20, सही। मेरे ख्याल में अभी ठीक है, 20 थोड़ा ज्यादा लग रहा है, 17 कर लेते हैं, सही है। तो मेरे ख्याल में तकरीबन हमने जो वहां पर डिजाइन मेंशन है वो हमने बना लिया है यहाँ पर, सही। बाकी जो एग्जैक्ट सेम डिजाइन अगर आपने बनाना है, तो उसके लिए आपको XD फाइल चाहिए होगी, ताकि आपको वहां से कलर्स मिले एग्जैक्ट, आपको वहां से जो है ना एग्जैक्ट फॉन्ट्स मिले, एंड आपको एग्जैक्ट वहां से जो साइज है वो मिले, सही। तो आप बाकी वहां से हम फाइनलाइज कर सकते हैं। तो यहां तक हमारा ये डिजाइन बन गया है, सही। अब अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ लॉगिन पे, तो लॉगिन पे हमने कहाँ जाना है? लॉगिन पे हमने जाना है नेक्स्ट स्क्रीन पे, और वो हमारा है जो स्प्लैश स्क्रीन का, यहाँ पर जो होम स्क्रीन है उस पे जाना है, सही है, जो म्यूजियम का होम स्क्रीन है। लेट्स सपोज ये स्क्रीन है ना, तो यहाँ से हमने कहाँ पे नेविगेट करना है? ओके, यहाँ पे, यहाँ से फिर हमने यहाँ स्क्रीन पे नेविगेट करना है, सही है। तो वहां से मैं बटन पे प्रेस, मतलब ऑन प्रेस पे क्या करता हूँ, स्क्रीन पे नेविगेट हो जाता हूँ। ओके, सो सॉरी अगेन, कमिंग हियर बैक ओवर हियर, या हियर इट इज। सो ये कह रहा है कि लॉगिन बटन प्रेस, तो हमें यहाँ पे क्या करना है, जो नेक्स्ट स्क्रीन है उस पर जाना है। तो नेविगेटर डॉट पुश, और यहाँ पे हम क्या देंगे, दो चीजों पैरामीटर्स को चाहिए, कॉन्टेक्स्ट चाहिए और एक इसको राउट चाहिए। तो इसको मैं कौन सा राउट प्रोवाइड करता हूँ, मटेरियल पेज राउट, इसमें हमारे पास एक बिल्डर का फंक्शन है, एंड वहां से कॉन्टेक्स्ट। अच्छा, ये सिंटेक्स आपने बस याद रखना है अपने साथ कि इसका ये सिंटेक्स है, सही है। इसके डिटेल में जाएंगे तो बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाएंगे। एंड यहाँ पर हमने राउट देना है, तो राउट हमारा कौन सा होगा, होम स्क्रीन, मैं उस स्क्रीन को होम स्क्रीन का नाम देता हूँ, सही है, होम स्क्रीन। अब जबकि होम स्क्रीन हमने बनाया नहीं है, तो यहाँ पर मुझे एरर दे रहा है, तो यहाँ पर मैं फर्स्ट, सॉरी, इसको मैं वहां पर डिलीट कर दूं, हमने कुछ गलत कर दिया है। और यहाँ पर हम एक और स्क्रीन बनाते हैं, डार्ट की डार्ट फाइल बनाते हैं, उसको मैं नाम देता हूँ होम, होम स्क्रीन, सही। इम्पोर्ट मटेरियल एंड STLE, स्टेटलेस विजिट एंड होम स्क्रीन। अब यहाँ पर आके इसको मैं लॉगिन स्क्रीन था, इसको मैं इंपोर्ट कर लेता हूँ यहाँ पर, सही।
होम स्क्रीन में वो इम्पोर्ट करें एंड देन उसके बाद आप इस पे क्लिक करें एंड देन थोड़ा सा काम और करें तो आपका काम हो जाएगा। सो सो वी आर ऑन होम स्क्रीन, सही। होम स्क्रीन को मैं क्या करता हूँ राइट नाउ, यहाँ पे मैं स्केफल्ड यूज करके स्केफल्ड एंड बॉडी एंड सेंटर एंड उसका चाइल्ड टेक्स्ट एंड होम स्क्रीन वेलकम करते हैं इसको, सही। तो जब कोई उस स्क्रीन पे क्लिक करेगा तो उसको होम स्क्रीन पे आ जाएगा। उसको दोबारा से रिस्टार्ट करते हैं, हमारा स्प्लैश स्क्रीन एंड देन वी आर ऑन लॉगिन स्क्रीन एंड देन लॉगिन स्क्रीन से हमने होम स्क्रीन पे जाना है, क्लियर। अब यहां पर हमने कुछ चेक्स वगैरह भी लगाने थे, सही है, क्योंकि हमने लॉग इन करना है तो लॉग इन तो हमने उसके लिए प्रॉपर एक रिक्वेस्ट करनी होती है ना, लॉग इन डेटा हम डेटाबेस को सेंड करते हैं, उसका जो ऑथेंटिकेशन जो सर्वर है वो उसको चेक करके हमें रिस्पॉन्ड करता है कि यार ये जो क्रेडेंशियल्स थे ये सही थे या गलत थे, और उसी की बेसिस पे फिर हम उसको या तो एरर शो करते हैं या हम उसको नेक्स्ट पे नेविगेट कर लेते हैं। सो वो चीजें कर रही हैं, बट हम एक्चुअली उसको लॉग इन नहीं करेंगे, सही है, हम जस्ट वहां से डेटा उठा के अपने साथ यहाँ पर प्रिंट करेंगे, सही, एंड उस पे थोड़े से वो जो वैलिडेटर्स वगैरह लगा के उसको थोड़ा डेटा वैलिडेट करेंगे एंड देन हम उसको नेक्स्ट स्क्रीन पे पुश करेंगे, सही। सो अंटिल नाउ इफ एनीवन हैज एनी क्वेश्चन मोस्ट वेलकम। बैक स्प्लैश स्क्रीन, सही। अब आपको मैं यहां पर मैं एक चीज बताऊंगा और वो क्या है कि आपने कभी ऐसा एप्लीकेशन देखा हुआ जिसके आप स्प्लैश स्क्रीन पे वापस बैक जा सकते हो, सही है, जबकि यहां से मैं वापस स्प्लैश स्क्रीन पे जा रहा हूं, और उसकी वजह क्या है, उसकी वजह ये है कि यहां पर मैं क्या करता हूं, जैसे ही मैं लॉगिन स्क्रीन से मैं नेक्स्ट स्क्रीन पे जाता हूं तो जो करंट का जो नेविगेशन स्टैक है ये मेरा मौजूद है ऑलरेडी, सही है, जबकि जब हम स्प्लैश स्क्रीन से आगे जाते हैं तो मुझे वापस बैक स्प्लैश स्क्रीन पे नहीं जाना चाहिए, सही है। तो उसके लिए मैं क्या कर सकता हूँ, स्प्लैश स्क्रीन से मैं जब यहां पर आता हूं तो मैं डायरेक्टली पुश नहीं करूंगा, सही है, मैं यहां पर क्या यूज करूंगा, मैं फॉर टाइमिंग यहां से मैं ये जो राउट है इसको मैं क्लोज करता हूं, यहां पर नेविगेटर डॉट पुश एंड रिमूव अंटिल, सही है, रिमूव अंटिल एंड यहां पर हम अपना राउट देते हैं, सही है, इस राउट पे हमने जाना है। और अगर आप चाहते हैं कि आपका जो पिछला जितना नेविगेशन स्टैक था, सही है, वो क्लियर हो जाए, बाय नेविगेशन स्टैक को क्लियर करने का मतलब ये है, ये देखें जो पिछले सारे राउट्स हैं उसको हम रिमूव कर रहे हैं अंटिल फॉल्स, सही है, अंटिल फॉल्स का मतलब ये कि जितने पिछले जितने भी राउट्स हैं वो सारे रिमूव कर दो, सही है, क्योंकि मैंने बैक स्क्रीन पे वापस नहीं जाना, सही है। और सेम हमारे पास लॉग इन के केस में भी होता है, जब आप लॉग इन हो जाए तो आप वापस लॉग इन स्क्रीन पे बैक नहीं जा सकते जब तक आप लॉग आउट नहीं होते, सही है, बैक बटन पे आप लॉग इन स्क्रीन पे वापस नहीं जा सकते जब तक आप लॉग आउट नहीं होते, सही है। तो इसकी वजह से हमें यहाँ पर पुश एंड रिमूव अंटिल यूज कर रहे हैं, मतलब पिछले जितने भी स्क्रीन है उस सबको रिमूव कर दो। एक और ऑप्शन भी है इसमें पुश एंड रिप्लेस का ऑप्शन, पुश एंड रिप्लेस, नहीं रिप्लेस है मेरा ख्याल में, पुश रिप्लेसमेंट, ये देखें पुश रिप्लेसमेंट। तो इसमें क्या होता है, जो आपका पिछला स्क्रीन होता है वो रिप्लेस हो जाता है, जो करंट स्क्रीन है उससे रिप्लेस हो जाता है, रिप्लेसमेंट नेम, सही है। बाकी थोड़ी एडवांस की चीजें हैं उसको हम डिस्कस नहीं करते हैं, बट अंटिल जहां तक मैंने यूज किया है इसको आप समझ लें कि आपने अगर पिछला पूरा नेविगेशन स्टैक रिमूव करना है तो उसको हम यहाँ से रिमूव कर सकते हैं, सही है। अब हम यहाँ पे आ गए हैं, दोबारा से मैं स्क्रीन को रिस्टार्ट करता हूँ, स्प्लैश स्क्रीन पे आ गए। अब देखें मैं बैक का बटन दबाऊंगा तो वो पिछले स्क्रीन पे नहीं जाएगा, बट ये हमारे पास आखिरी स्क्रीन है तो आखिरी स्क्रीन के बाद जब आप बैक प्रेस करते हैं तो आपका जो एप्लीकेशन है वो क्लोज हो जाता है, सही है। लेट्स सपोज मैं नेक्स्ट स्क्रीन पे जाता हूँ, यहाँ से बैक में आ सकता हूँ, बट यहाँ से मैं बैक नहीं जा सकता, मैं बैक का बटन क्लिक करूंगा, ये देखें
आपका ऐप क्लोज हो गया है इंस्टेड ऑफ कि आप अगले स्क्रीन पे चले जाए। सही है, तो यहाँ से इसको मैं रिस्टार्ट करता हूँ दोबारा से। सो दिस इज हाउ, अगर आप अपना बैक का जो नेविगेशन स्टैक है उसको आप रिमूव करना चाहते हैं तो उसको आप इस तरह क्लियर कर सकते हैं। तो यहाँ से हमने हमारा जो नेविगेशन स्टैक था उसको हमने क्लियर कर दिया। अब जो नेक्स्ट स्टेप है वो है थोड़ी सी वैलिडेशन, थोड़ा हम वैलिडेशन की चीजें यहाँ पर डालेंगे अभी। सही है, हमारा जो ईमेल है हम उसको वैलिडेट करेंगे। सही है, और जो पासवर्ड फील्ड है उसको हम वैलिडेट करेंगे एंड देन उसका डाटा हम स्क्रीन पर प्रिंट करके तो नेक्स्ट स्क्रीन पे चले जाएंगे। क्लियर? सो ओके, सो हमने करना था काम कहाँ पर, लॉगिन स्क्रीन पर। सही है, और हमने काम कहाँ पर करना है, जो हमारे पास जो टेक्स्ट फील्ड है। सही है, ये टेक्स्ट फील्ड है। ओके, जब हम इस बटन पर प्रेस करते हैं, अच्छा इस बटन पर जब हम प्रेस करें तो हमने क्या करना है, उसका डेटा जो हमारे पास है वहां पर उसको हमने चेक करना है एंड देन क्या करना है, डेटा चेक करने के बाद हमने नेक्स्ट स्क्रीन पे जाना है। अगर वो सही है, अगर वो गलत है उसको हमने एक एरर शो करना है। सो हम क्या करते हैं यहाँ पर, यहाँ पर हम दो फील्ड एड करते हैं। सही है, एक हमारा हमारे पास ईमेल है, स्ट्रिंग ईमेल एंड स्ट्रिंग पासवर्ड। सही है, दो फील्ड्स है हमारे पास। तो अभी हमने चूंकि स्क्रीन पे चेंजेस करने हैं रन टाइम पे, तो उसको हम क्या करते हैं स्टेटलेस से उसको स्टेटफुल में कन्वर्ट कर देते हैं। स्टेटफुल में कन्वर्ट करने के बाद हमारे पास ये ईमेल एंड पासवर्ड फील्ड आ गई है। अच्छा, अब हमारे पास जो टेक्स्ट फील्ड है, टेक्स्ट फील्ड इसमें हमारे पास एक और होता है, एक और ऑप्शन है इसमें ऑन चेंज का। सही है, ऑन चेंज क्या करता है, ऑन चेंज आपको वैल्यू देता है। लेट्स सपोज इसको मैं वैल्यू देता हूँ और इसको मैं यहाँ पे प्रिंट करता हूँ, अभी आपको अंदाजा हो जाएगा। सही है, इस वैल्यू को मैं प्रिंट करता हूँ डॉलर वैल्यू को। सही है, अब आप लोग देख रहे हैं क्या होता है, जब मैं यहाँ पर प्रेस करता हूँ और मैं यहाँ पे कुछ एंटर करता हूँ तो ये ऑन चेंज का जो फंक्शन है ना ये कॉल होगा और आपको जो अपडेटेड वैल्यू है वो प्रिंट करके देगा। ये देखें, मैंने 23, ये देखें पहले मैंने 2 प्रेस किया है, चलें एक मिनट मैं 1 प्रेस करता हूँ तो यहाँ पर देखें आपको 1 जो अपडेटेड वैल्यू है वो आपको वो आपके पास प्रिंट हो रही है। 2 अब जो अपडेटेड वैल्यू है, 3 अपडेटेड वैल्यू, 4, 5, 6। तो जैसे ही आप यहाँ पे वैल्यू से एंटर करते हैं तो ये ऑन चेंज का फंक्शन हर एक हर एंट्री पे या हर एग्जिट पे कॉल हो रहा होता है। देखें मैं अगर यहाँ से मैं अगर कुछ रिमूव करता हूँ, ये देखें दोबारा से कॉल होगा। सही है, तो जैसे ही आपकी टेक्स्ट फील्ड के अंदर कोई वैल्यू अपडेट होती है तो आपका जो ऑन चेंज का फंक्शन है वो दोबारा कॉल होता है। तो यहाँ पर करने के बजाय मैं क्या करता हूँ, यहाँ जो फंक्शन मैंने पास किया हुआ है ना ऑन चेंज का, उसी को मैं यहाँ पर यूज कर लेता हूँ। सही है, ऑन चेंज। सही, और जो जहां पर हमने इसको यूज किया है ये, तो वो वैल्यू मैं यहाँ पर प्रिंट करता हूँ। सही है, तो यहाँ पर इसका ऑन चेंज का फील्ड भी हमने वहां पर डाला हुआ है, तो वो क्या करेगा, वो एग्जैक्टली सेम तरीके से आपको वैल्यू देगा। सही है, जिस तरह हम उसको वहां पर यूज कर रहे थे। और इसको मैं प्रिंट करता हूँ, चले ईमेल फील्ड और डॉलर वैल्यू। सही है, मतलब जो वैल्यू आपके पास करंटली आ रही है, ईमेल फील्ड डॉलर वैल्यू। और यहाँ पर इसको भी मैं कर देता हूँ, चले इसी को कॉपी पेस्ट कर लेते हैं। पासवर्ड फील्ड एंड डॉलर वैल्यू, अभी देखें। देखते हैं एक मिनट, इसको मैं क्लियर कर दिया है। अब ये देखें, ये मैं ईमेल फील्ड में कुछ एंटर कर रहा हूँ तो यहाँ पर प्रिंट होगा, ये देखें। सही है, आपके पास जो अपडेटेड वैल्यू है यहाँ पर आपके पास आएगी। अब जो पासवर्ड फील्ड है उसमें मैं एंटर करता हूँ कुछ, ये देखें पासवर्ड फील्ड में जो वैल्यू है वो आपके पास प्रिंट हो रही है। सही है, तो ऑन चेन का जो फंक्शन था वो कॉल हो रहा है दोनों के केसेस में। सही है, तो दोनों के केसेस में उसको मैंने वहां पे वैल्यूज पास की थी।
यहाँ पर मैं क्या करूंगा, यहाँ पर मैं, मेरे पास जब ईमेल की वैल्यू आएगी तो इसको प्रिंट करने के बजाय मैं क्या करता हूँ, उसको जो ईमेल का ऊपर मैंने वो वेरिएबल डाला हुआ है उसमें मैं वो वैल्यू डालता हूँ, मेरे पास ईमेल हो जाएगा एंड ये मेरे पास पासवर्ड हो जाएगा, जो वैल्यू है उसको मैं सेट कर देता हूँ यहाँ पर। सही है। अच्छा, अजान हो रहा है, हम थोड़ा सा छोटा सा शॉर्ट सा ब्रेक लेते हैं अजान का एंड देन अजान के बाद दोबारा स्टार्ट करते हैं। ओके, तो हमने यहाँ पर इसको जो वैल्यूज पास कर रहे थे हम किस में सेट कर रहे हैं, पासवर्ड में वो वैल्यू ले रहे हैं, और जो दूसरा है वैल्यू का जो पासवर्ड में ले रहे हैं, और ईमेल हम इस ईमेल में ले रहे हैं। सही है। अब यहाँ पर हम जब बटन पे प्रेस करेंगे तो हमने क्या करना है, ये वैल्यूज चेक करनी है। सही है। बट फॉर टाइमिंग यहाँ पर मैं जस्ट प्रिंट कर लेता हूँ। सही है। ईमेल, ईमेल में प्रिंट कर देता हूँ डॉलर ईमेल जो हम हमारे पास ऊपर आ रहा है उसकी वैल्यू, एंड साथ में मैं पासवर्ड को भी प्रिंट करता हूँ। मैं सिस्टम को दोबारा से रिस्टार्ट करता हूँ फुल, एंड जब यहाँ पे हम वो वैल्यूज एंटर करेंगे तो इसको फिर हम यहाँ पर प्रिंट करते हैं, देखते हैं क्या आता है हमारे पास। ओके, सो टेस्ट एट ईमेल email.com एंड पास 123। सही है। अब यहाँ पर ये देखें, जब हमारे पास वो वैल्यूज मैंने वहां पर एंटर कर दिया, मैं क्लिक करूंगा तो ये देखें ये मुझे बता रहे कि हमारे पास ईमेल किया था और पासवर्ड किया था और नेक्स्ट स्क्रीन पे चला गया। सही है। बट लेट सपोज फॉर एग्जांपल यहाँ पे मैं कोई वैल्यू नहीं दे रहा, और इसको मैं डायरेक्टली अगर दोबारा, तो हम इस पर कोई चेक नहीं लगा रहे ना, इस पर कोई चेक नहीं लगा कि इसमें जब वैल्यू होगी। सही है, तब आपने इसको प्रोसेस करना है। सही है। अब एक्चुअली होता तो ये है कि आप जब यहाँ पे लॉगिन प्रेस करो तो हम एक डेटाबेस को, एक तो हमारा सर्वर है ना जिस तरह आपने कनेक्ट किया हुआ अपने एप्लीकेशन को, तो वहां पे एक रिक्वेस्ट रहती है। सही है। और अगर आप एम्प्टी रिक्वेस्ट भेज रहे हैं तो आप सर्वर का बेड़ा गर्क कर देंगे। सही है। तो हमने यहाँ पर फर्स्ट यहाँ पे अपनी वैलिडेशन लगा ली है कि आया ईमेल जो फील्ड था उसमें वैल्यूज क्या थी। सही है। उसमें एम्प्टी तो नहीं है, बाकी जो ईमेल एड्रेस था उसने सही इंटर किया हुआ है या गलत इंटर किया हुआ है। सही है। ये जो पासवर्ड है, पासवर्ड की लिमिट उसने कितनी एंटर की है। सही है। पासवर्ड की भी लिमिट होनी चाहिए ना। सो तो वो चीजें हमने करनी है। क्लियर। तो अब उन चीजों को करने के लिए हमें क्या यूज करना होता है, हमें यूज चाहिए। अब वो काम हमें हमारे पास टेक्स्ट फील्ड से नहीं होता। सही है। टेक्स्ट फील्ड से होता है बट उससे काफी मुश्किल आ जाता है, आपको सारी सारी चीजें कस्टम में खुद से करनी होगी। सही है। तो उसके लिए हमारे पास जो फील्ड यूज होती है उसको हम बोलते हैं टेक्स्ट फॉर्म फील्ड्स। सही है। तो दोनों का काम सेम है, दोनों का काम एग्जैक्टली सेम है। सही है। ये हमारे पास, इसमें मैं करता हूँ, अब ये देखिए इसमें वैलिडेटर का वो ऑप्शन नहीं है, वैलिडेटर का मतलब आप ये जो वैल्यू आ रही है इसको वैलिडेट नहीं कर सकते हैं। सही है। जबकि हमारे पास जो टेक्स्ट फॉर्म फील्ड है इसको मैं चेंज करके जो टेक्स्ट फील्ड था, बाकी स्टाइलिंग का सब सारा सीन दोनों का सेम है। इसमें हमारे पास एक ऑप्शन है वैलिडेटर का, ये देखें वैलिडेटर हमारे पास इसमें ऑप्शन है। तो इस वैलिडेटर को हम एक फंक्शन पास करते हैं, उसी की बेसिस पे इन वैल्यूज को हम वैलिडेट करते हैं। सही है। तो जो टेक्स्ट फॉर्म का फील्ड, टेक्स्ट फॉर्म फील्ड का जो विजिट था, यहां पर मैं एक फंक्शन डालता हूं, फाइनल फंक्शन वैलिडेटर। सही। एंड उसको यहां पर मैं यहां पर भी सेट कर देता हूं वैलिडेटर, और मैं क्या करूंगा यहां पर ये जो वैल्यूज आ रही है मेरे पास इसको मैं वैलिडेट करूंगा फर्स्ट। अच्छा, अनचेंज था ये, सो मैं यहां पर क्या डालता हूँ, वैलिडेटर भी डालता हूँ, वैलिडेटर। सही है। वैलिडेटर क्या करता है, आपको एक जिस तरह हमारे पास जो टेक्स्ट फील्ड काम कर रहा है सेम उसी तरह काम करता है, आपको वैल्यू देता है। सही है। वैलिडेटर करंट जो वैल्यूज हैं वो आपको देता है और वहां पे आप चेक लगा सकते हैं। अब यहां पर मैं चेक लगाऊंगा कि एफ जो वैल्यू है, सही है, एफ दिस इज नल, अगर ये वैल्यू नल है। सही है। मतलब इसमें किसी ने वैल्यू इंटर नहीं की। सही है। और
वैल्यू डॉट लेंथ जो है इसका, एक्चुअली हमारे पास ये स्ट्रिंग फील्ड है ना, इसको जब मैं स्ट्रिंग करता हूँ तो यहाँ पर वैल्यू डॉट लेंथ इसको हम दे सकते हैं, सही है। एफ वैल्यू डॉट लेंथ इज लेस देन वन, लेस देन वन मीन ये एम्प्टी है, सही है। तो यहाँ पर आप क्या करें, यहाँ से आप रिटर्न करें जो एरर मैसेज है, आप रिटर्न करें यहाँ से, सही है। तो यहाँ से अगर मैं रिटर्न करता हूँ, क्या रिटर्न करता हूँ, प्लीज एंटर, या मैं करता हूँ यहाँ पर एंटर अ वैलिड ईमेल, ईमेल एड्रेस, सही है। और जब सही है, तो मतलब जब इशू होगा, जब हमारे पास इसकी जो साइज है वो नल होगी, या इसका जो साइज है वो हमारे पास लेस देन वन हो, मतलब जीरो हो इसका साइज, सही है। जो लेंथ, ये जो ईमेल एड्रेस का जो लेंथ है वो जीरो हो, तो हम यहाँ पर क्या किया, मैं प्लीज इंटर अ वैलिड ईमेल एड्रेस, सही है। अच्छा, सेम वैलिडेटर हम लगाते हैं कहां पर, पासवर्ड के फील्ड में भी लगाते हैं, सही है। चले इसके नीचे लगा देते हैं, वैलिडेटर हमने वहां पर भी लगा दिया। तो वैलिडेटर हम या नल लगा रहे हैं, और यहाँ हम चेक लगाते हैं अगर पासवर्ड आपका, पासवर्ड का साइज आपका 6 से कम हो, सही है। तो यहाँ पर हम उसको मैसेज देते हैं, एरर मैसेज कि मिनिमम पासवर्ड लेंथ इज 6, सही है। अच्छा, अभी हम क्या करते हैं, अभी हम करते हैं इसको रन, दोबारा से रन तो हो गया है, अभी हम कुछ लिखते हैं, चलो इसको मैं एम्प्टी करता हूँ, इसको मैं 1, 2, 3 कैरेक्टर्स को मैंने दे दिए हैं, अभी अगर मैं प्रेस करता हूँ, बट यहाँ पर तो कुछ नहीं हो रहा, यहाँ पर कुछ क्यों नहीं हो रहा, यहाँ पर कुछ नहीं हो रहा। और उसकी वजह यह है कि जो वैलिडेटर का फंक्शन है ये डायरेक्टली ऑटोमेटिकली खुद से कॉल नहीं होता, सही है। तो जब हम टेक्स्ट फॉर्म फील्ड्स यूज करते हैं तो उसके साथ फिर हम क्या करते हैं, फॉर्म का एक विजिट है वो हमें वो यूज करना होता है, सही है। तो हम यहाँ पर वो फॉर्म का विजिट यूज करेंगे, और फॉर्म के साथ हमें एक की चाहिए होती है फॉर्म स्टेट की। चलो ये जो कॉलम था इसको, अच्छा जहां पर आपके जितने टेक्स्ट फील्ड्स हैं ना उन सबको आपने रैप करना है फॉर्म विजिट के अंदर, सही है। तो फॉर्म विजिट को बिल्कुल मैं जो कॉलम है उसको पूरा एंटर कर देता हूँ, फॉर्म का जो विजिट है फॉर्म। अच्छा, अब फॉर्म को एक, यहाँ पर देखें फॉर्म को एक की चाहिए होती है, की जिसके थ्रू वो वैलिडेट कर रहा होता है चीजों को, सही है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पर वो की बनाएंगे फाइनल, इसको मैं नाम देता हूँ फॉर्म की इक्वल्स टू, हमारे पास ग्लोबल कीज होते हैं फॉर टाइमिंग, आप इस तरह यूज कर लें, अगर हमें टाइम मिला इसको हम मैं डिस्कस कर दूंगा। फॉर्म स्टेट, सही, की हमारे पास आ गई है, अब ये की मैं इस फॉर्म में असाइन कर दूंगा, फॉर्म की, सही। अच्छा, फॉर्म की भी असाइन कर दी मैंने, अब जब हम इस बटन पे प्रेस करते हैं, ये बटन जो है मतलब ऑन जो लॉगिन का बटन है, यहाँ पे मैं यहाँ पे वैलिडेशन करूंगा, सही है। यहाँ पर मैं वैलिडेशन करूंगा कि एफ फॉर्म की डॉट करंट स्टेट, ओके डॉट वैलिडेट, सही है। अब इसका मतलब क्या है, हमने जो फॉर्म यूज किया था उस फॉर्म के अंदर जो टेक्स्ट फॉर्म फील्ड्स है, अब ये क्या करेगा, वैलिडेट को कॉल करेगा, वैलिडेटर का जो फंक्शन है ना, ये वैलिडेटर का जो फंक्शन है इसको कॉल करेगा, सही है। और अगर जब यहाँ से कोई एरर रिटर्न नहीं होगा तो मतलब काम सही चल रहा है, सही है। और अगर यहाँ से कोई एरर रिटर्न होता है तो मतलब इसमें यहाँ पे कोई मसला है, तो वो नेक्स्ट पे नहीं जाएगा, आपको यहाँ पे एरर शो कर देगा, सही है। तो यहाँ पर हम क्या कर रहे हैं, उसको वैलिडेट कर रहे हैं, क्लियर। अगर हमारे पास वैलिडेटर वैलिडेशन ठीक है, मतलब वो वैलिडेशन हो गई है सारी, सही है। पर हमने यहां पर क्या करना है नेक्स्ट पे, यहां पर हमने फिर नेक्स्ट पे क्या करना है, यहां पर हमने जो
क्लोज कर. सो सो जब हमारे पास यहाँ पे वैलिडेशन हो गई तो हमने फिर नेक्स्ट स्क्रीन पे जाना है. सही है, जो बाकी वैलिडेशन हम यहाँ पे फॉर टाइम नहीं करते हैं. क्लियर. दोबारा से मैं रिस्टार्ट करता हूँ इसको. वो अगर मैं डायरेक्ट इस पे क्लिक करता हूँ ओके ओम की डॉट करंट स्टेट डॉट ये वैलिडेट इंप्लीमेंट नहीं कर रहा. ओके आई थिंक हमने यहाँ पर वैलिडेट असाइन नहीं किया. एक मिनट. अच्छा यहाँ पर हमने वो वैलिडेटर का फंक्शन असाइन नहीं किया टेक्स्ट फॉर्म फील्ड में. यहाँ पर हमने टेक्स्ट फील्ड यूज किया हुआ है बट वो वैलिडेटर हमने जो यहाँ पर पास कर रहे हैं वैलिडेटर का फंक्शन सही है ये हमने यहाँ पर असाइन नहीं किया. तो वैलिडेटर में क्या करता हूँ यहाँ पर मैं वैलिडेटर असाइन कर देता हूँ. सही जब वैलिडेटर असाइन कर दिया है मैंने अब मैं चले इस पर क्लिक करता हूँ ये देखें अब आपको एरर आ रहा है प्लीज एंटर अ वैलिड ईमेल एड्रेस. सही है मिनिमम पासवर्ड लेंथ इज 6. अब यहाँ पर मैं जब कोई इंटर करता हूँ कोई ईमेल वगैरह सपोज मैंने इंटर कर दिया है तो तभी आपके पास जाके अब ये देखें मैं इंटर करता हूँ लेट्स सपोज पासवर्ड मैंने पूरा इंटर कर दिया है तब जाके ये कहीं पे सही हुआ है. सही है अब मैं दोबारा से इसको रिस्टार्ट करता हूँ दोबारा से देखते हैं इसको एक नज़र. और यहाँ पर मैं पासवर्ड देता हूँ 123 मतलब उसका लेंथ कम है. ये देखें वो वहां पे एरर नहीं दे रहा यहाँ पे एरर दे रहा है. सही है तो यहाँ पर सर आप वैलिडेशन डाल सकते हैं. अब मैंने 6 कर दिया है उसको लेंथ को तभी ये नेक्स्ट पे चला गया है. सही है तो यहाँ तक हमने वैलिडेशन पे बात कर ली है. फॉर्म फील्ड हो गई है टेक्स्ट फॉर्म फील्ड हो गई है टेक्स्ट फील्ड हो गई है और वो सेटअप हमारा रेडी हो गया है. सो दिस इज हाउ आज के सेशन का हमारा पार्ट वन. सही अभी हम एक शॉर्ट सा ब्रेक लेते हैं एंड नमाज का ब्रेक लेते हैं 10-15 मिनट्स का और 4:15 पे हम दोबारा से स्टार्ट करेंगे इंशाल्लाह. सही है सी यू अगेन. और यहाँ तक जितने भी क्वेश्चन हुए अगर आपके तो उसको हम दोबारा आप लोग बाद के सेशन में मुझसे दोबारा से क्वेश्चन कर सकते हैं. सही सी यू अगेन.